हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम शेयर करने वाले हैं आपके साथ साउंड ऑफ वॉवेल्स ए। आप बच्चों को साउंड ऑफ वॉवेल्स ए किस तरह से रीडिंग करना सिखाएंगे, आइए देखते हैं इस वीडियो के साथ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साउंड ऑफ ए। अब हम देखते हैं हम ए साउंड का किस तरह से वर्ड बना सकते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम ए साउंड का बनाएंगे। ए डी ए बी ए जी ए एम ए एन ए टी ए पी। ये देखिए मैंने यहाँ पे राइट किया है ए डी ए बी ए जी ए एम ए एन ए टी ए पी। अब क्या करना है, हमें बच्चे को ये रीडिंग करना सिखाना है। ए डी कैसे इसको बोलेंगे, एट एट। ए बी एप एप। ए जी एग एग। ए एम एम। ए एन एन एन। ए टी एट एट। ए पी एप। बच्चे को इस तरह से बोलना सिखाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, ए डी से रिलेटेड कुछ वर्ड्स हम बनाएंगे। देखते हैं। बी ए डी बी ए डी बैट। बी ए डी बैट। डी ए डी डैड। एच ए डी हेड। एम ए डी मैड। एच ए डी शैड। कैसे रीड करेंगे, बैट डैड हेड मैड शेड। इस तरह से हम बच्चे को कुछ वर्ड्स बनाएंगे, उसके बाद फिर उसे रीडिंग कराएंगे। अब हम देखते हैं ए बी से कैसे वर्ड हम बना सकते हैं। सी ए बी। ए बी आया यहाँ पे, सी ए बी कैप कैप। एफ ए बी फैब। टी ए बी टैब। एल ए बी लैब। डी ए बी डैब। कैप फैब टैब लैब डैब। बच्चे को हम इस तरह से इसे रीडिंग कराएंगे। अब यहाँ पे देखिए ए जी एग, तो हम बच्चे को यहाँ पे ए जी के वर्ड्स कराएंगे। ए जी में हमारे कुछ इस टाइप से वर्ड आएंगे, जैसे बी ए जी बैग। टी ए जी टैग। आर ए जी रैग। एफ ए जी फैट। एच ए जी शैग। आया हमारा ए जी में एग एग आता है, तो बच्चे को इस चीज़ का बताना है। अब हमारा आ रहा है ए एम। ए एम को कैसे बोलेंगे, एम। तो यहाँ पे हम कुछ वर्ड बना सकते हैं, लाइक डी ए एम डैम डैम।
JAM jam, jam. FAM fam, MAM mam, PAM pam. डैम, जैम, फैम, मैम, पैम, ऐसे ऐसे बोलेंगे। अब यहाँ पे आता है हमारा AN, एन, एन। यहाँ पे हम कुछ करा सकते हैं बच्चे को, लाइक CAN कैन, FAN फैन, MAN मैन, PAN पैन, VAN वैन, कैन, फैन, मैन, पैन, वैन। अब यहाँ पे आता है हमारा AT, एट। टी को हम बोलेंगे ट, एट, एट। यहाँ पे हमारे कुछ वर्ड्स आ जाएंगे, BAT बैट, CAT कैट, RAT रैट, HAT हैट, MAT मैट। यहाँ पे देखिए, बैट, कैट, रैट, हैट, मैट। अब यहाँ पे हमारा आता है AP, AP हमारा आएगा P प, एप, एप, CAP कैप, CAP कैप, MAP मैप, TAP टैप, GAP गैप, NAP नैप। हम बच्चे को इस तरह से रीडिंग कराएंगे, कैप, मैप, टैप, गैप, नैप। यहाँ पे देखिए, साउंड ऑफ ए वॉवल से हमारा, इसमें हम ए के कम से कम 7 कॉलम मैंने बनाए हैं यहाँ पे। और देखिए यहाँ पे 7 डिफरेंट टाइप के हैं। तो आप बच्चों को क्या करेंगे, अलग अलग टाइप से बच्चों को कराएंगे। पहले आपको AD AB कंप्लीट करना है, उसके बाद फिर हम AG करा सकते हैं, AM AN के वर्ड्स करा सकते हैं। अलग अलग हम लोग वर्ड्स लेकर कराएंगे, तभी बच्चा रीडिंग करना और लर्न करना अच्छे से सीखेगा। अगर हम सोचते हैं कि हमने उसको एक साथ करा दिया तो वो रीड भी नहीं कर पाएगा और उसको बहुत प्रॉब्लम्स होगी। तो आप 2 कॉलम्स करके बच्चों को लर्न कराइए। आई होप ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।